वाओ, ट्रेन तो ट्रैक्टर के अंदर से जा रही है। वाओ, अरे रे ट्रेन तो बहुत तेजी से चल रही है। ट्रेन का हम एक्सीडेंट कराएंगे, रुको। ट्रेन का एक्सीडेंट कराएंगे हेलीकॉप्टर से। वाओ, रुको, ट्रेन को आने दो भाई। अरे रे एक्सीडेंट हो गया। अरे रे ट्रेन निकल गई भाई, ट्रेन निकल गई। ट्रेन फिर से आएगी। ट्रेन जा रही है, ट्रेन जा रही है। रुको रुको रुको, हम पर गाड़ी से एक्सीडेंट कराएंगे। अरे रे हम्पर गाड़ी डैमेज है भाई, इसको यहाँ खड़ी कर दे रहे हैं। एक्सीडेंट, अरे एक्सीडेंट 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 एक्सीडेंट। रुको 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 रुको, अरे भाई इंजन नीचे उतर गया, इंजन नीचे उतर गया भाई। अरे रे हेलीकॉप्टर और ट्रेन सब गिर गई भाई। हेलीकॉप्टर भी गिर गया और ट्रेन भी गिर गया। तुम नुम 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 नुम। ये क्या हैमर गाड़ी, ये भी खत्म है बच्चों। इसको भी यहाँ नीचे कर देते हैं। ये देखो अपने पास क्या है, ये ग्रीन गाड़ी है। ये ग्रीन गाड़ी, अरे रे, अरे यार ये भी खराब हो गई। ये भी, इसको भी यहाँ रख देते हैं ऐसे। ये है अपने पास मिनी डम्पर, इसको ऐसे पीछे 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 इसको चढ़ा देते हैं पटरी पे। ये भी खराब हो गया यार। अरे रे पटरी के पास पहुंच गया, एक्सीडेंट हो गया। अब देखो देखो एक्सीडेंट हो गया यार। ये कौन सा ऑरेंज वाला डम्पर है। वाओ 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 वाओ। अरे रे, अरे रे, ओ भाई ये तो चला ही नहीं रहा यार, ये गंदा डम्पर है। इसको ही अपन ऐसे रख देते हैं पटरी के ऊपर। अब एक्सीडेंट होगा, एक्सीडेंट हो गया, एक्सीडेंट हो गया। इसको कर देते हैं दूर ऐसे। ट्रेन उतर गई, ट्रेन को पटरी पे चढ़ा देते हैं। ये ट्रेन चलने लगी। अब रखते हैं भाई, ये क्या है, इसको इसको दूर कर। अरे रे एक्सीडेंट हो गया भाई, ट्रेन पलट गई। ट्रेन पलट गई, ट्रेन पलट गई। इसको, ट्रेन को अपन कर देते हैं सीधा। अरे भाई ट्रेन, ट्रेन भैया सीधी हो जाओ यार। वाओ, ट्रेन चल रही है। ये देखो, इसको ट्रक का एक्सीडेंट करेंगे। ओहो ट्रक नहीं गया। ये कार का भी एक्सीडेंट करेंगे। वाओ वाओ, अरे अरे सॉरी सॉरी सॉरी, अरे रे सॉरी सॉरी सॉरी। अरे रे ट्रेन अंदर चली गई। ट्रक से एक्सीडेंट होगा, डंपर से ओहो एक्सीडेंट नहीं हुआ। ये देखो, ये जैसी भी हमारी, अपन इसको करेंगे ट्रेन के ऊपर, इसके नीचे से ट्रेन जाएगी। वाओ ट्रेन जा रही है। वाओ